ये वो दौरा है राजिकावास का। यहाँ देवी देवता का वास है। बहुत ही सुंदर जगह है। इस दौरे का नाम है ध्वजा का दौरा। आगे पूरा वीडियो बना के मैं बताता हूँ। ये वो जगह है राजिकावास की, जलेश्वर ध्वजा का दौरा। बहुत ही सुंदर जगह है। ये पक्षी महल।